नमस्कार, लोकतेज पे आज की बात मीत मिश्रा के साथ लेकर हाजिर हूँ। भाई गर्मी की सीजन में ऐसा होता है कि हमें ये होता है कि यार हमारे आसपास अगर कोई पंखा चलता रहे या एसी चलता रहे तो कितना अच्छा है। और जैसे जैसे ज़रूरत महसूस होती गई वैसे वैसे इंसान ने खोज भी करी। जैसे पहले पंखे बने, फिर बाद में एयर कंडीशनर आए। एयर कंडीशनर भी जब हम साथ में ले जाके इस रूम से उस रूम में ले जाने की सोची तो भाई वहाँ पे आया पोर्टेबल एसी, और उसके बाद कूलर्स भी आए क्योंकि भाई किफ़ायत भी होना चाहिए। पर अब जापान की जानी मानी सोनी कॉरपोरेशन ने एक ऐसा एसी बनाया है जिसे आप मोबाइल की तरह कैरी कर सकते हैं। जी हाँ, रियोन पॉकेट नाम से इस एयर कंडीशनर को, जो दुनिया का सबसे छोटा एयर कंडीशनर है, उसे आप पहन के चल सकते हैं। एक विशेष प्रकार का इनरवेयर होता है जिसमें आप इस रियन पॉकेट को रखेंगे और उससे आप मोबाइल के एप्लीकेशन के थ्रू आप टेम्परेचर मेंटेन कर सकते हैं, यानी कि ज़्यादा गर्मी पा सकते हैं, ज़्यादा ठंडक पा सकते हैं। और ये जो प्रोडक्ट है वो अभी अभी आई है मार्केट में और इसकी जो कीमत है वो सिर्फ 9,000 रुपये है। और ये 9,000 रुपये में आपको एक इनरवेयर मिलेगा और पोर्टेबल एयर कंडीशनर मिलेगा। आपको ये भी बताना चाहता हूँ कि ये अपने आप में बड़ा ही अजीबोगरीब कह सकते हैं वैसा इनोवेशन है, और इसका वीडियो भी हम आपको दिखाते हैं कि किस तरह से ये जो प्रोडक्ट है वो अपने आप में बड़ी अनूठी है। और इसको जब आप खरीदने जाएंगे तो 9,000 रुपये में एक इनरवेयर और एक एयर कंडीशनर पोर्टेबल एसी मिलेगा आपको। और अगर आप इसमें 5 इनरवेयर लेना चाहते हैं, वेस्ट लेना चाहते हैं, तो आपको 12,100 रुपये चुकाने हैं इसके लिए, और इसके ज़रिए आप 5 इनरवेयर पाएंगे और एक पोर्टेबल एयर कंडीशनर पाएंगे। तो भाई दुनिया का सबसे छोटा जापान की जानी मानी सोनी कंपनी ने ये पोर्टेबल एसी बनाया है, जिसका ज़रूर है कि आने वाले दिनों में आप लुत्फ़ उठाएं और पूरी बॉडी को ठंडक से लबरेज रखें, और सर्दी की सीज़न में आप उससे गर्मी भी पाएँ, गर्माहट भी पाएँ। तो ये जानकारी आपके लिए लोकतेज पे है। आज की बात मीत मिश्रा के साथ में लेकर मैं आया था। फिर से ऐसी ही रोचक जानकारी लेकर आता रहूँगा। थैंक यू सो मच।